सब्सक्राइब करें मलिक बर्ड्स इन्फो को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मलिक बर्ड्स इन्फो और आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि बर्ड्स की जो फर्टिलिटी का जो मसला होता है कि इनके एग्स जो हैं वो फर्टाइल नहीं होते या जो फर्टाइल एग होते हैं उनकी क्वांटिटी ज़्यादा नहीं होती। तो आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे और देखेंगे कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे इनकी जो फर्टिलिटी है वो इम्प्रूव हो सकती है, और आपको कुछ जो है वो सॉफ्ट फूड बताऊंगा जिससे इनकी फर्टिलिटी में जो है वो इम्प्रूवमेंट आती है। तो चलिए शुरू करते हैं जी व्यूअर्स। तो अगर देखा जाए तो बर्ड्स को जो सॉफ्ट फूड दिया जाता है फर्टिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए या उसको बढ़ाने के लिए, तो वो एक ही है जिसको लूसन कहते हैं। और आज मैं अभी आपको जो है वो लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि लूसन क्या चीज़ होती है और कहाँ से ये मिल सकता है, और उसकी पहचान भी आपको बताऊँगा। और देखेंगे कि बर्ड्स जो है वो कितने शौक़ से जो है वो लूसन को खाते हैं और इनमें कितनी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आती है इनके फर्टिलिटी में। तो अभी मैं आपको लेके चलता हूँ जो है बाहर और दिखाता हूँ कि लूसन दरअसल कैसा होता है और कितनी आसानी से आपको मिल सकता है। व्यूअर्स, ये है वो लूसन जो कि आपको किसी भी जो है वो खेत से जहाँ पे फसल हो वहाँ से मिल सकता है। ये लूसन है और ये जो पीछे इसकी स्टिक है, बर्ड्स इसको खाते हैं और इससे इनकी जो है फर्टिलिटी में इम्प्रूवमेंट होती है और जो फर्टिलिटी की जो क्वांटिटी होती है वो बढ़ जाती है अंडों की। ये मैं आपके सामने अभी इंशाल्लाह लेके जाऊंगा और बर्ड्स को जो है वो डालूंगा। ये व्यूअर्स, मैंने अभी जो है वो लूसन ले लिया और अभी मैं इंशाल्लाह घर जाता हूँ और जाके जो है बर्ड्स को जो है वो सर्व करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि बर्ड्स जो है कितने शौक़ से इसको खाते हैं। व्यूअर्स, तो मैं अभी जो है वो लूसन ले आया हूँ बाहर खेत से और अभी इनको जो है मैं डालूँगा। थोड़ा से पहले आपने इसको थोड़ा सा धो लेना है ताकि मट्टी वगैरह जो है इसके ऊपर से उतर जाए और अच्छी तरह साफ़ हो जाए। तो फिर उसके बाद आपने जो है बर्ड को ये सर्व करना है। ये थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि ये लूसन होता है और ये जो इसकी ये पीछे जो स्टिक है, ये डंडी जिसको बोलते हैं, ये थोड़ी सी मोटी होती है। अभी आप देख सकते हैं कि सारे जो बर्ड्स हैं वो करीब आ चुके हैं। तो अभी मैं इंशाल्लाह इनको डालता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। ये आप तमाम बर्ड्स को दे सकते हैं, कॉकटेल, बजीज़, लव बर्ड, जितने जो हैं वो इकसाम के बर्ड्स हैं जो कि लो म्यूटेशन है। ज़्यादा जो बड़े बर्ड्स हैं यानी रा और अफ्रीकन ग्रे वगैरह, इनका तो मुझे नहीं पता क्योंकि एक्सपीरियंस नहीं है, मैंने इनको रखा नहीं अभी तक। उसके अलावा जो ये बजीज़ हैं, कॉकटेल हैं, लव बर्ड हैं, ये जो हैं ये शौक़ से खाते हैं। इन तमाम बर्ड्स को आप जो है ये लूसन दे सकते हैं। थोड़ा सा आपने जो है पानी इसके ऊपर गिराना है ताकि मिट्टी वगैरह जो है वो उतर जाए। ये व्यूअर्स, मैं अभी जो है पट्टों को थोड़ा सा डालूंगा और आपको दिखाता हूँ ये अभी किस तरह शौक़ से खाते हैं। ये व्यूअर्स अभी आप देख सकते हैं। ये थोड़ा सा कॉकटेल को डालूंगा।
कॉलोनी के बर्ड्स जो हैं उन्होंने भी खाना शुरू कर दिए। और ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड किया है ताकि जो फीमेल होती हैं कुछ वो जो है वो अगर मैं पालक डालूं तो उसमें वो जो है ऐसा करती हैं कि नहाना शुरू कर देती हैं। थोड़ा सा मैंने इसलिए पानी डाल दिया ताकि जो है ये अगर एंजॉय करना चाहें तो थोड़ा सा नहा भी लें। जैसा कि आप देख सकते हैं एक फ़ीमेल जो है वो अपने परों में जो है वो पानी फेंकने की। और उम्मीद है कि आपको जो है वो समझ आ गई होगी कि किस तरह बर्ड्स को जो है वो लूसन देना है। और कितना जब आप ये बर्ड्स को देंगे तो उसके बाद आपको जो है इंशाल्लाह इसमें जो है फर्टिलिटी में इम्प्रूवमेंट मिलेगी। तो उम्मीद है आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई। अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी थी। और मेरे चैनल मलिक बर्ड्स इन्फो को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए के बेल आइकन को भी दबा दें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।